देसूरी उपखंड के ग्राम पंचायत नारलई में शनिवार को दोपहर 1 बजे सूचना मिली कि पुष्पा देवी पुखराज वैष्णव की खांसी की शिकायत है, जिस पर सूचना मिलते ही चिकित्सा प्रभारी जितेंद्र सिंह जेतावत, मेल नर्स अशोक मालवीय, भाजपा मंडल उपाध्यक्ष जगदीश सिंह गहलोत, बीट कांस्टेबल फूलचंद मीणा, कोविड ड्यूटी में लगे भरत चारण, नरेश सुथार, नवनीत पुरी मौके पर पहुंच डॉक्टर जितेंद्र जेतावत ने जांच की, स्कैनिंग की एवं दवाई के लिए चिट्ठी लिखी, जिस पर महिला को चिकित्सालय जाकर दवाई लाकर घर पर दी गई। इस अवसर पर उन्होंने बताया कि ये पुरानी खांसी है, इससे किसी भी तरह की चिंता वाली बात नहीं है, उन्हें दवाई दे दी गई है।